हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज मैंने एक प्रोडक्ट बुलाया है। जो प्रोडक्ट क्या है अभी देखते हैं इसको खोलकर। तो ये प्रोडक्ट मैंने बुलाया है अपना लैपटॉप को अपग्रेड करने के लिए। इसमें है इसमें है 16 GB की रैम, क्रूशियल कंपनी की। तो इसको मैं अभी इंस्टॉल करूँगा। तो ये बहुत छोटा प्रोडक्ट है, देख सकते हो आप। ये रहा, ये 16 GB की रैम है। ये आपको दिख नहीं रही, ये फोकस नहीं हो रहा है अच्छे से। ये क्रूशियल कंपनी की 16 GB की DD4 वाली ये रैम है। तो इसको मैं अभी अपग्रेड करने वाला हूँ लैपटॉप को। तो सबसे पहले ये मेरा लैपटॉप है, यहाँ पर ये लेनोवो का आइडिया पैड गेमिंग। तो इसके मैं बैक पैनल अभी निकाल लेता हूँ, पूरे स्क्रू इसके निकाल के इसका बैक पैनल निकाल देता हूँ अभी यहाँ पर। तो कुछ इस तरह से आपको ये इसका बैक पैनल निकालना है। तो इसका मैंने बैक पैनल अभी निकाल लिया है। बहुत डस्ट इसके अंदर बैठ गया था, तो इसको मैं साफ़ कर लेता हूँ ब्रश की मदद से, हल्के हाथों से। देख सकते हो अब मैं इसको साफ़ कर रहा हूँ। इसके फैन में भी डस्ट बैठ गया था, उसको भी मैं साफ़ कर रहा हूँ। दो फैन है इसमें, दो फैन को अच्छी तरह से मैं साफ़ कर दे रहा हूँ। और ज़्यादा भी डस्ट लगा हुआ है वो मैं साफ़ कर दे रहा हूँ। और इसका बैक पैनल में भी बहुत डस्ट बैठ गया है, उसको भी मैं साफ़ कर दे रहा हूँ अभी यहाँ पर। अगर आपके पास लिनोवो का लैपटॉप है तो इस तरह आप अपग्रेड कर सकते हैं रैम। ये मुझे भी नहीं आता था, लेकिन मैंने ये यूट्यूब से देखकर ये वीडियो देखकर ही मैं ये डाल रहा हूँ ये रैम इसमें।
इसका वीडियो बनाते टाइम मेरा ये ये कैमरा ये इसका चार्जिंग उतर गया था, इसलिए ये इसका वीडियो थोड़ा बन नहीं पाया। तो ये मैंने आगे का वीडियो बनाया यहाँ पर रैम अपग्रेड होने के बाद। तो उससे पहले ये रैम अपग्रेड होने के पहले अपग्रेड होने के पहले ये देख सकते हो, ये मेरे पास गेम था गॉड ऑफ वॉर। तो जब मेरा रैम नहीं डाला था तो ये बहुत ही धीरे धीरे चल रहा था ये गेम, जो कि मेरे इस लैपटॉप में 8 GB की रैम थी। अब मैंने इसको अपग्रेड करके 16 GB कर दिया है। उसके बाद का परफॉर्मेंस देख सकते हो आप, भी देखो कितना से स्लो ये चल रहा है, लोडिंग हो रहा है। कभी कभी गेम में बहुत लोडिंग भी होता था। अभी ये रैम अपग्रेड होने के बाद पहले ये बहुत धीरे धीरे शुरू हो रहा था गेम, अभी देखो ये बहुत फास्ट अभी ये चलने लगा है। बहुत ही फास्ट अभी ये रिस्पॉन्स देने लग गए। देखो अभी ये कितना फास्ट हो गया है। अभी बहुत जल्दी मूव हो रहा है ये, परफॉर्मेंस भी बढ़ गई है अब लैपटॉप की। तो इस तरह से आप अपग्रेड कर सकते हो अपने लैपटॉप को, जैसे कि मैंने किया है। यूट्यूब पे सब अवेलेबल रहता है, तो उससे आप कुछ ना कुछ सीख सकते हो। धन्यवाद दोस्तों।